कैमरामैन कबीर ठाकुर। आपसे नहीं हो पाएगा, आप रहने दो। लाओ लिटरली हिल रहा है तो झूला। हेलो दोस्तों, नमस्ते। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग सब अच्छे होंगे। हम लोग बिल्कुल ठीक हैं, सिर्फ ठीक ही नहीं, बहुत ऑसम है, क्योंकि हम लोग जा रहे हैं ट्रिप पे और हम लोग जा रहे हैं ऋषिकेश। जी हाँ, ऋषिकेश हम लोग जा रहे हैं। मेरा बर्थडे ट्रिप ये होने वाला है। पति देव ना बैक टू बैक एक से एक सरप्राइजेस दे रहे हैं। सडन ये प्लान बना था ऋषिकेश का, बट बहुत मजा आया है। बाकी इस व्लॉग में जो आप नया चेहरा देखेंगे वो है शिवम का, जो कि है संदीप के कलीग। यहाँ पे हमने हॉल्ट लिया था बर्गर किंग में फॉर पेट पूजा। ये व्लॉग ना बहुत मस्त होने वाला है, तो व्लॉग में एंड तक बने रहिएगा और अगर पसंद आए तो लाइक कमेंट जरूर करिएगा। कैमरामैन कबीर ठाकुर। ओ माय गॉड, ओ माय गॉड। कैमरा टूटेगा मेरी बात। दोस्तों का यहाँ पहुँचने के बाद हम लोग कल कहीं भी नहीं निकले हैं, बस होटल रूम पे ही एंजॉय किया। राफ्टिंग का प्लान था, वो भी नहीं हो पाया, कैंसिल हो गया। एक्चुअली ना मैं डर गई थी इसीलिए। तो अब हम लोग निकले हैं बाहर। कबीरा एंड कबीरा के पापा अगेन मैचिंग एंड मैचिंग। मैंने पहना है ब्लैक एंड प्राची ने पहना है ब्लैक, तो प्राची एंड मैंने की है ट्विनिंग। लग रही ना प्रिटी, बट मैं इससे नाराज हूँ। मैं भी नाराज हूँ। क्यों? मैंने फोटो नहीं खींचे भाभी। किसने? किसी ने नहीं खींचा। मैं खींच रही हूँ तो हाथ से कैमरा छीन लिया इसने। राहुल खींचेगा बोल के मेरे यहाँ पे नाखून में भी दर्द हो गया, इतना गंदा वाला खींचा इसने। फोटो नहीं खींचा। मैंने क्या बोला, लाओ मैं खींच देती हूँ। आने के बाद रो ले, चल ऐसा कर, रो ले, एक बार मन हल्का हो जाएगा। आने के बाद वापस तैयार होना। रास्ता ना कुछ यहाँ का बड़ा ही ट्रैकिंग वाला ही रास्ता है। मतलब कैसी लगी? ऑसम। ऐसे क्या कर रहे हो? ऐसा आपसे नहीं हो पाएगा, आप रहने दो। लाओ कैमरामैन जल्दी फोकस करो। वेट, कैमरामैन को एडजस्ट होने दो पहले। बचाओ बैग। हाँ बैग ले लो आप। ये भी ले लो। ये मेरा टुनटुना बच गया बैक पॉकेट में। फोन बज रहा है तुम्हारा, निकालो। सही से बैठी हूँ। कमली जी ना पुछदी, कहंदी हाँ कि ना पुछदी, वो लभदी बहाने फिरदी, कदे कॉफी कदे चाह पुछदी, मैं फिर इग्नोर मारदा, क्योंकि टुटे आए दिल यार दा, यार ही ने जेड़े सामी जांदे ने, बुरे हालात मार मारदा। क्वालिटी भी सही है।
और ये वाला तो लग रहा है भाभी, वो तो नहीं लगूंगी मैं, गरबा वाली लुक गरबा मस्त वाला लगेगा। लुक आ रहा है ना थोड़ा। और नॉर्मल अंदर तो लाइट का प्रॉब्लम होने लगता है फिर। कुछ ये रहा, यहाँ पे लगे। ये लूज में नहीं होगा मुझे। और है वो कह रहे लूज चाहिए। क्या प्राइस में है ये? कितना? ये वाला? हाँ, इतना महंगा क्यों भाई? $1250 का बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है ये? इनर नहीं होगा ना इसमें? इनर कितने का है? 200 रुपये का। उठ जा बाबा, लो प्राची। गर्मी ज़्यादा है यार, गलत कपड़े इसको भी पहना दिए, खुद भी पहन लिए, बहुत गर्मी लग रही है अभी। कुछ ले लूं क्या? हाँ प्राची, अंशु के लिए कुछ ले लेते हैं, उसको गर्मी लग रही है। बच्चे का है आंटी? कैसा चाहिए आपको? ये ले लूं उसके लिए? इधर 300 का। आजा बाबा, ये पहनेगा, गंदा मम्मा ना। इधर बिठा दो। लिटरली हिल रहा है ये तो झूला। भूकंप आ रहा है। आगे पीछे देखो, हम आगे ले
मैंने भी लिए हैं अभी ये सेम अंशु के जैसा। अभी घाट पे जाना है क्योंकि चेंजिंग रूम वहीं पे मिलेगा। और ये है घाट। दिस इज माई न्यू आउटफिट, माई न्यू लुक, सेम टू सेम मैचिंग विथ कबीर। अभी मैं सरप्राइज देने वाली हूँ कबीर और कबीर के पापा को सेम ड्रेस के साथ। विद द ड्रेस। कहाँ गया मेरा बेटा? पंडित जी प्रणाम। भगवान आपका। अंशु, अंशु, ऐसा लग रहा है आश्रम आश्रम से आ रहा हूँ। मम्मा और अंशु मैचिंग मैचिंग। देखा उसने, देखा मुझे। मैचिंग मैचिंग। हाई फाई, हाई फाई, गिव मी हाई फाई। नो,